तो हेलो गाइस, तो कैसे हैं? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। तो आज की एक नए वीडियो एंड नए प्रोजेक्ट के साथ हमारे चैनल पे आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम एक ऐसा कूलर बनाए हैं जो आप देखकर इसे ज़रूर बनाना चाहेंगे। इसे कार्डबोर्ड यूज करके बनाया है। ये गर्मी के सीजन के लिए बेस्ट प्रोजेक्ट है। मिनी प्रोजेक्ट में इसे बनाए हैं। तो चलिए इसको कैसे बनाया है आप लोगों को इस वीडियो में दिखाते हैं। तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि ऐसा ही गर्मी के लिए कार्डबोर्ड से प्रोजेक्ट का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचते हैं। तो और इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और कुछ अच्छा सा कमेंट इस वीडियो में कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो की ओर चलते हैं बिना टाइम गवाए।